स्वागत है आपका एन के कार ऑटोटेक में। और आज मैं आपको दिखाऊंगा फ्रेंड्स, गाड़ी हमारे पास हुंडई की i10 हूँ। ये हमने करा इग्निशन ऑन। ये देखिए, इसमें ईपीएस की लाइट भी आ रही है, इलेक्ट्रॉनिक पावर स्टीयरिंग देख सकते हैं आप। अब मैं इसको करता हूँ गाड़ी को स्टार्ट। ये लाइट हमारी गई। जैसे ही मैं स्टीयरिंग घुमाऊँगा तो इसमें आवाज़ आ रही है फ्रंट मोटर में। ये देखिए, आप आवाज़ महसूस करते होंगे। ये आवाज़ क्यों आ रही है, इसकी मोटर में आप बदलने जा रहा हूँ और पूरा प्रोसेस आपको दिखाऊंगा कि मोटर किस तरीके से बदलें और कैसे चेंज करें। लगातार आप वीडियो में बने रहें। इसकी मोटर हमने मंगा ली है फ्रेंड्स। ये आई है हमारी 6,321 रुपये की न्यू मोटर, हुंडई की जेन्युइन। इसकी जो दिक्कत है फ्रेंड्स, इसकी मोटर में दिक्कत है और आपकी ईपीएस की लाइट नहीं आ रही है स्टार्ट करने में, तो आपका ईपीएस का मॉड्यूल ठीक है और ईपीएस की लाइट आ रही है तो उस केस में आपका मॉड्यूल ख़राब हो जाता है। भाई ज़्यादातर इसमें ये प्रॉब्लम आती है क्योंकि गाड़ी है 2012 या 13 का मॉडल है फ्रेंड्स। इसमें क्या होता है, इतनी पुरानी गाड़ी में इसके कार्बन खड़े, और जो गाड़ी ज़्यादा चलती भी नहीं है, खड़े खड़े इसके कार्बन रुक जाते हैं मोटरों के। जब कार्बन रुक जाते हैं, रिपेयरेबल होती नहीं, ज़्यादातर रिपेयर हो काम नहीं करती और साउंड हो जाता है। तो इसको क्या क्या खोलना पड़ता है मैं आपको इस वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ। अब गाड़ी करता हूँ बंद, शीशा उतार देता हूँ मैं। सबसे पहले तो अपने ये पेज खोलने पड़ेंगे, सब असेंबली कवर के पेज खोलने हैं। यहाँ रहते हैं पेज, 2 यहाँ रहते हैं। और आपको दिखाऊँ, एक पेज ये रहता है फ्रेंड्स, एक बोल्ट ये रहता है इसका कवर का, और एक पेज वहाँ पे रहता है। 4 मुख्य पेचकस से आपको इसको खोल लेना है। खोलना स्टार्ट करता हूँ मैं। एक पेज ये रहता है हमारा, कवर खोल लिया है फ्रेंड हमने इसका कवर खोल रखा है हमने इसका। अब इसकी वायर निकालते हैं बोनट की, ये इस तरीके से करके, और इजीली अपनी ये निकल गई वायर। और हम ये वाला कवर खोलना है, स्टीयरिंग वाला। ये लगी रहती है अपनी मोटर फ्रेंड्स। इस मोटर को हम चेंज करने वाले हैं। ये लगा होता है अपना ईपीएस का मॉड्यूल, ये लगी होती है मोटर, इसको चेंज करने वाले हैं। देखते रहिए आप। पेच आ गया हमारा, एक पेच इधर रहता है। दोनों पेचों को हम खोल लेंगे। और एक पेच फ्रेंड्स ये रहता है, ये रहता है फ्रेंड्स पेच। सूरज की लाइट पड़ रही है कैमरा पे। ये पेच हमने खोल लिए हैं। अब इसका कवर निकाल लेते हैं हम। पेचकस को कर लेता हूँ माइनस, मेरा प्लस था ये पेचकस के लिए मैंने सादा वाला इस तरीके से उठा के कवर निकाल लेना है। गाड़ी की स्टीयरिंग थोड़ा नीचे कर लेता हूँ, एडजस्टमेंट इसमें दिया हुआ है, कर लिया मैंने। कवर आ गया बाहर मेरा। चाबी ऑफ करके इसको भी निकाल लेता हूँ मैं। ये भी निकल गया। अब आपको ये असेंबली निकालना है फ्रेंड्स। असेंबली कैसे निकालना है, बहुत इजी और सिंपल तरीका है, देखते रहिए आप इस वीडियो में। सॉकेट निकाला मैंने,
ठीक है, इसका निकाला, ठीक है। और इसको ये पेचकस डालना है फ्रेंड्स, यहाँ पे ये रहता है पेचकस डालने का। यहाँ पे आपको लॉक दबाना है इसके, और इजीली आ जाएगा ये बाहर निकल के। अपना हेडलाइट स्विच का निकल जाएगा बाहर। ऐसे आप वाइपर वाला निकाल सकते हैं। पहले तो इसका सर्किट निकाल देता हूँ मैं। निकाल के ये लॉक होते हैं, इसको हल्के से प्रेस करके ये अपना आ गया बाहर। ये i10 में आपको देखने को मिलेगा, बाकी अदर कंपनी के उसमें नहीं देखने को मिलेगा। इसकी वायरिंग में हटा देता हूँ। लॉक रहते हैं इसकी वायरिंग में, ये लॉक है, इसको दबाया मैंने, ये नीचे आ गया। ये रहता है अपना एम्बुलाइज़र का वायर, इसको भी हटा के मैं निकाल लूँगा। लॉक दबा देना आपको पेचकस से। ये निकल गया हमारा। और मैं अब निकालता हूँ इग्निशन वाला लॉक। ये देखिए इग्निशन का सॉकेट लगा हुआ है, क्या नाम है, चाबी स्विच का। इसको निकाल देता हूँ मैं, क्यों स्टीयरिंग हमें नीचे करना पड़ेगा। ये निकल गया, ये वायरिंग हो गई हमारी अलग, ये हो गई। अब ऐसे ही यहाँ की निकाल लेता हूँ मैं फ्रेंड्स। इसकी ये वायरिंग रहती है, ये वायरिंग निकाल लेता हूँ मैं EPS मॉड्यूल की। निकाल ली मैंने। अब इसके 2 बोल्ट लगे रहते हैं, मैं आपको दिखा देता हूँ। एक बोल्ट ये रहता है फ्रेंड्स, और एक इधर रहता है। एक ये रहता है, और एक ये रहता है, और एक ये रहता है। 2 बोल्ट रहते हैं ये। अब मैं इसको भी खोल लेता हूँ डामी से। डामी ले आया हूँ मैं। बोल्ट खोल लिए हमने फ्रेंड्स इसके। ये 4 बोल्ट रहते हैं इसके कुछ कॉलम के। एक ये रहता है, और एक ये रहता है, और एक ये रहता है फ्रेंड्स, और एक ये रहता है। इसको दोनों हम खोल लेंगे, और खोलने के बाद अपना स्टीयरिंग ये नीचे आ जाएगा। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा स्टीयरिंग नीचे आ गया है। थोड़ा सा फंस रहा है ये। ये हमारा स्टीयरिंग नीचे आ चुका है फ्रेंड्स, ये देखिए। अब इसकी हम खोलेंगे मोटर। इस तरीके से आपको पलट के यही मोटर खोल देना है इसको। ये रहती है इसकी मोटर फ्रेंड्स, मैं आपको खोल के दिखाता हूँ। मोटर को मैं खोल रहा हूँ फ्रेंड्स। मोटर ये रहती है, ये आवाज़ भी कर रही थी हमारी बहुत। Hyundai i10, i20, वरना ज़्यादातर मोटर इनकी आवाज़ कर जाती हैं। ये आ गई हमारी मोटर फ्रेंड्स। अब मैं आपको इसकी साउंड सुनाऊँ। ये आप साउंड सुन रहे हैं, ये खर खर करके आवाज़ कर रहा था। ये हमारी मोटर काम नहीं कर रही है। इसके अंदर जो कार्बन होते हैं वो आर्मेचर से लगना बंद हो जाते हैं फ्रेंड्स, इसलिए हमारी मोटर काम करना बंद कर देती है। और ये अपने जो कार्बन और ये बैरिंग होते हैं, बैरिंग में भी चाल आ जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको नई वाली मोटर दिखाता हूँ। ये देखिए मेरी नई मोटर। ये निकाली मैंने नई मोटर फ्रेंड्स। ये देखिए हमारी नई मोटर। हाँ भाई, इसमें कोई आवाज़ नहीं है।
इसमें आवाज़ आ रही है स्टीयरिंग चलाने पे। ये न्यू मोटर हमने इंस्टॉल कर दिया है फ्रेंड्स। बोल्ट लगा देता हूँ उसके, ये रहते हैं बोल्ट। दो बोल्ट रहते हैं इसमें। ये लगा रहता है इसका मॉड्यूल फ्रेंड्स। ये रहती है मोटर, नई वाल डाल दी हमने, और ये यहाँ पे लगता है फ्रेंड्स जाकर कुछ। ये बोल्ट रहते हैं इसके दो, एक ये एक ये एक ये और एक ये। अब इसको मैं फिट कर देता हूँ, बाकी आपको दिखाता हूँ बाद में। इसके वायरिंग के सर्किट में लगा देता हूँ फ्रेंड्स। ये देखिए MDPS मॉड्यूल के सर्किट, ये मैं लगाया वायरिंग का। ये लगाऊँ मोटर का। इसके मैं लगाता हूँ फ्रेंड इसके वायरिंग वाले कपलर। ये मैंने EPS मॉड्यूल वाले लगा रखे हैं। ये लगा दिए मैंने EPS मॉड्यूल के। अब मैं लगाता हूँ ये वायरिंग अपनी। ये रहता है इसका सर्किट, इसको इसमें फंसा के ये रहता है सॉकेट इसका फ्रेंड्स। मैं आपको दिखाऊँ इग्निशन लॉक का। एक हाथ से पकड़ रहा हूँ, एक हाथ से वीडियो बना रहा हूँ फ्रेंड्स मैं। ये बाकी सर्किट मैं बाद में लगाता हूँ, और एक इसका ये लगा देता हूँ, और बाकी आपको स्टार्ट करके मैं दिखा देता हूँ फ्रेंड्स। अपनी आवाज़ और स्टीयरिंग काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। गाड़ी करता हूँ मैं स्टार्ट फ्रेंड्स। ये हमारी EPS की लाइट आ गई है, और ये देखिए EPS की हमारी लाइट चली गई, और अपना स्टीयरिंग स्मूथ चलने लगा। अब कोई आवाज़ नहीं है फ्रेंड्स। मैं आपको यहाँ से दिखाऊँ, ये चल रहा है स्टीयरिंग मेरा। अब कोई आवाज़ नहीं आ रही है, क्यों? इसकी मोटर ये ख़राब थी, इस कारण इसमें नॉइज़ भी आ रही थी, और प्लस अपना स्टीयरिंग बहुत ज़्यादा हार्ड चल रहा था। ये देखिए बिल्कुल स्मूथ हो गया फ्रेंड्स। पहले हमारा खर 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 कर रहा था। मैं आपको इसकी मोटर दिखाता हूँ दोबारा एक बार फिर से, पुरानी वाली ना फ्रेंड्स। ये देखिए खर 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 की आवाज़ आ रही है, और ये अपने स्टीयरिंग में काम नहीं कर रहा था। जैसे कार्बन लगना बंद हो जाते हैं, और इसके प्लस बैरिंग भी बेकार हो गए थे। इस कारण हमने इसकी पूरी मोटर चेंज कर दी फ्रेंड्स। अब मैं गाड़ी